हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? एकदम मज़े में। और हम लोगों ने पहले एपिसोड पे देखा था तीस्ता नदी का खूबसूरती। तीस्ता नदी का खूबसूरती देखने के बाद वापस हम लोग अभी गैंगटॉक की तरफ निकल चुका हूँ। तो यहाँ से गैंगटॉक की दूरी है करीबन 30 किलोमीटर्स। अभी बज रहा है 3 PM, तो हम लोगों को गैंगटॉक पहुँचने में शायद शाम हो जाएगी। तो चलो गाइस, देखते हैं कितना टाइम लगता है गैंगटॉक पहुँचने में। गाइस, गैंगटॉक जाने के लिए बीच रोड पे हम लोगों को ये व्यू पॉइंट देखने को मिला है। इधर से पूरी गैंगटॉक शहर का नज़ारा देखने को मिल रहा है हम सभी को। तो बहुत ही खूबसूरत है, तुम लोग भी देख सकते हो। ट्रैफिक है इधर से, बोल रहा हूँ गैंगटॉक का ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। देखो हैवी ट्रैफिक है भाई, घर का फंस हुआ है इधर से। लेकिन कलकत्ता से भी जॉब बहुत ही कम है, क्योंकि कोलकाता में अगर जॉब लगता है तो भाई 2-3 घंटे के नीचे जाम क्लियर नहीं होता है। लेकिन इधर इतना ज़्यादा नहीं, बस 10 या तो 20 मिनट का तब क्लियर हो जाता है इतना ज़्यादा। ट्रैफिक है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट है एंड बहुत ही सही तरीके से मानता भी है सारे लोग ट्रैफिक। गाइस, हम लोग अभी आ पहुँचे गैंगटॉक। गैंगटॉक पहुँचने में हम लोगों को करीबन शाम हो चुका है और हम लोग अभी अपने होटल के सामने, होटल का नाम है होटल बॉटनिस्ट
फूड एंड लॉजिंग। जो भी लोग होटल पार्टनीज पे आके रहना चाहते हो वो लोग रह सकते हो, बहुत ही चीप रेट पे तुम लोगों को सभी को मिल जाएगी रूम। तो एमजी मार्केट के पास में ये होटल, तो जस्ट 2 मिनट लगता है एमजी मार्केट जाने के लिए। और हम लोग अभी थोड़ा सा रेस्ट लेने के बाद एमजी मार्केट घूमने के लिए जाएंगे। और इसी के साथ इस एपिसोड को इधर ही खत्म करता है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे, तब तक के लिए बाय एंड जय हिंद।